आज हम आपको इस विशाल विहड़ जंगल में से एक जो दिव्य औषधि है, जिसका हमारे आयुर्वेदिक ग्रंथों में, हमारे शास्त्रों में, ऋषि परंपरा में बहुत ज़्यादा वर्णन है, उसके विषय में बात करेंगे। आप देख रहे हैं यह अभी वसंत ऋतु प्रारंभ होने वाला है, तो यह पौधे के अंदर यह फूल बहुत ही सुंदर लग रहा है। ये प्रायः चाहे वो राजस्थान के रेगिस्तान हो या गुजरात का सुदूर समुद्र के किनारे वाला एरिया हो, यह उत्तराखंड की यह पहाड़ी पथरीली भूमि हो, सब जगह पर अपने आप उगने वाला, अपने आप आराम से होने वाला यह पौधा है। इसको हम बोलते हैं वासा या अड़ूसा। वासा का यह पौधा लगभग पूरे भारतवर्ष के 8-10 हज़ार की ऊंचाई तक पाया जाता है और यह अत्यंत औषधीय गुणों से भरपूर है। वासा में यह सफ़ेद वासा है, इसको अड़ूसा बोला जाता है। आयुर्वेद के अंदर बहुत ही ज़्यादा इसके संदर्भ में वर्णन किया गया है। यहाँ तक कहा आयुर्वेद में तो इसकी प्रशंसा में कि वासायम विद्यमानायम आसायम जीवितस्य च रक्तपित्त क्षय काशी किमर्थम अवसीदति। इस धरती में, इस भूमि पर यदि जब तक वासा है और यदि मनुष्य की जीने की आशा है, फिर भी रक्त पित्त क्षय और काश संबंधी व्याधियों से पीड़ित मनुष्य इस दुनिया में क्यों दिखाई देता है। या तो ये बीमारियां हम समाप्त कर सकते हैं वासा के द्वारा, या फिर उनको वासा के संदर्भ में ज्ञान नहीं है। तो आइए इस वासा पौधे के संदर्भ में हम आपको देंगे जानकारी, जिससे आपकी आशा हो बलवती और जीने के लिए, जीवन निर्वहन के लिए, रोगों की निवृत्ति के लिए आप करें इसका प्रयोग। तो हम प्रारंभ करते हैं। देखिए, अभी यह वसंत ऋतु में ही साल में एक बार इसके अंदर पुष्प खिलते हैं। तो ये जो फूल है इसके, तो जैसे आप गुलाब के फूल की गुलकंद बनाते हैं, उसी तरह से इसके वासे के फूल का भी गुलकंद बना सकते हैं। जिनको कफ की शिकायत है, बलगम की शिकायत है, उन सब रोगियों के लिए वासा बहुत ही उत्तम है। तो गुलकंद बनाने की विधि हम पहले आपको बता चुके हैं कि जितनी मात्रा में ये फूल हों, उतने ही फूल की जितनी मात्रा में आप मिश्री का पाउडर कर लें। पाउडर करके फिर आप उस मिश्री को ताज़े फूलों में हाथ से मसलें। मसल करके यदि किसी बर्तन में डाल करके, कांच की शीशी में डाल करके धूप में रख देते हैं, तो वो धीरे धीरे मिश्री पिघल जाने से वो गुलकंद बहुत ही बढ़िया तैयार हो जाएगा, वो खराब नहीं होगा। तो यह गुलकंद का सेवन बहुत ही ज़्यादा, एक तो पौष्टिक है, बहुत पौष्टिक है, और दूसरा जो वासा का गुलकंद होता है, यह जिनको कफ की शिकायत है, बलगम की शिकायत है, उन सब रोगियों के लिए बहुत ही उत्तम यह औषधि है। क्योंकि आयुर्वेद में प्रायः जितने भी जो कफ शामक औषधियाँ हैं, उनके अंदर हम वासे का प्रयोग करते हैं। यहाँ तक कि जो च्यवनप्राश पड़ता है, उसके अंदर भी इस वासा को डाला जाता है। इसके क्वाथ को उसमें डाला जाता है। जो क्वाथ द्रव्य हैं, क्वाथ द्रव्य से प्रयोजन, जिनका हम काढ़ा बना करके उसके पानी को च्यवनप्राश बनाते समय जिसको डालते हैं, उनमें से हम इसका भी प्रयोग करते हैं। क्योंकि यह अत्यंत रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाने वाला है।